आई है, इथों पता लगदा है जट दी चढ़ाई है, इथों पता लगदा है जट दी चढ़ाई है, इथों तोते डालेंगे तोते सिंह फसा के देखो। लोग बोलते ने जेड़े बोली जानदे एवें करे ना कर परवानी जेड़े कर सब्सक्राइब करो नंगला पर टोचन चैनल को और बेल आइकन दबाओ लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले देखने के लिए। नए टायर लिया है भाई ट्रैक्टर खातर अपने चौड़े चौड़े इन बेड़ेंगे। नए टायर बेड़ेंगे भाई इसमें अपने नए टायर लेकर आए आज कुकर छः ओलाड़े भाई बिना स्पेसर के बेड़ के दिखाएंगे। स्पेसर की कोई जरूरत नहीं इसमें। यूं बेड़ा का यू परले का नहीं कटा रही। हाँ परले का नहीं कटा रही परली साइड का छः ओलाड़े स्पेसर है भाई कोई। क्यों होगा बराबर है होगा ये तो छोटा है बराबर है नहीं यार। और ग्रीस कर लेंगे पहले इसमें अब से हमें हाँ पूछ लगे था गाने बंद करते रहा नीला कर दे यार। मुँह लग गया देखिए ऊपर तो नहीं हड्या उन्होंने बता मेरे है उसमें एक जना नट लाओ सही का है फिटिंग आएगी इसलिए उसमें आ गए हो बस ऊपर अंठा नहीं लवाई उसमें नहीं आयु जैक तड़ा कर लो मड़ा बस नू रखो इनाडे अच्छा ठाना है मड़ा थोड़ा बता दो नट ला लो ले वहीं बहुत है सोचा दी भाई उसमें नहीं है
बिना स्पेशल टायर दिया lagi ruai agak ada yang के ठाइए जी ने भाई ठाणे रहा के ठाणा जैक कड़ा वो तो तू ले जा दूसरे डाल के लवाओगे बिना स्पेशल के टायर आ गए भाई इनू कोई जरूरत नहीं पड़ी स्पेशल की ah un dene tar ringo do rong tiktok pa ga doi punyam da mun kan na tar puade manu tar ah puade tode tar ani ani बैग ले चलेंगे काम के बीच में उधर चलेंगे अभी ना चले खड़े नहीं गेड़ा जाऊंगे यार चल हम दो के बजाया और देख लेते हैं पूरे पूरे